चैनल। उम्मीद आप सब भाई हर हरी से होंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको इसी तरह हर हरी से रखे, आपके लिए आसानियां पैदा करे, आपको आसानियां तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। तो दोस्तों आज मेरे पास जो गाड़ी आई है ये होंडा सिटी गाड़ी है, 2019 मॉडल है। गाड़ी में एक प्रॉब्लम आ रही है, गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही। तो स्टार्ट इसलिए नहीं हो रही कि इसमें कोई ना कोई फॉल्ट होगा। तो आज इस फॉल्ट को इस वीडियो में क्लियर करेंगे। वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल हो। और जिन दोस्तों ने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी किया करें। तो ये होंडा गाड़ी है, इसमें मसला ये है गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो चेक करवाता हूँ आपको मैं। ये आपके सामने है। अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं होती तो सबसे पहले क्या काम करना होता है, ये चेक इंजन की लाइट देखनी पड़ती है आपकी। चेक इंजन की लाइट आ रही है कि नहीं आ रही। दूसरा आपने देखना होता है इसमें पेट्रोल है कि नहीं है। गाड़ी में पेट्रोल है, ठीक है। तो गाड़ी में मसला ये है गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं हो रही। इसको मैं सेल्फ मारता हूँ और आपको चेक करवाता हूँ। तो ये आपके सामने है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ये मसला है गाड़ी में। तो स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को चेक करेंगे और देखेंगे हमारा मसला किस जगह पे है। तो सबसे पहले क्या काम करते हैं, हम इसको स्कैनर लगाते हैं। स्कैनर लगा के इसको डायग्नोस करते हैं ताकि कोई भी गाड़ी के अंदर मसला है फॉल्ट ट्रेस करने में हमें थोड़ी आसानी हो जाए। तो फिर स्कैनर के बाद हम चीज़ों को चेक करेंगे कहाँ पे हमारा मसला है। स्कैनर दो जी। तो इसको सबसे पहले हम स्कैन करते हैं। ये इसका सॉफ्टवेयर है। तो यहाँ से हमने लोकल डायग्नोस पे जाना है। तो यहाँ से हमने जाना सीधा एशिया में। तो यहाँ से हमने होंडा तलाश करनी है। होंडा ब्रांड किधर है हमारा, ये आ गया होंडा। इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से हमने नीचे से इसको ओके कर देना। सोलह पिन डीएलसी पे जाएंगे। जापानी गाड़ी है, जापान पे जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं इसने विन नंबर, गाड़ी नंबर, मॉडल नंबर, इंजन आईडी, प्रो नंबर इसने ऑटोमेटिक रीड कर लिया। तो यहाँ से इसको हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आप सिस्टम स्कैन भी कर सकते हैं, हेल्थ रिपोर्ट भी मार सकते हैं, सिस्टम सिलेक्शन में भी जा सकते हैं। मतलब सिस्टम सिलेक्शन में जाएंगे, अगर आपने इंजन के रिलेटिव कोई चीज़ चेक करनी है तो आप यहाँ पे जाएंगे पीजीएम में, इंजन सिस्टम में। तो अगर आपने पूरा सिस्टम चेक करना है, मतलब कि पूरे गाड़ी के अंदर कोई मसला मसाइल है, तो आप हेल्थ रिपोर्ट मारें, आपको हर चीज़ का पता चल जाएगा कि आपका कहाँ कहाँ मसला है। तो हम यहाँ से इसको हेल्थ रिपोर्ट मारते हैं, चेक करते हैं कि गाड़ी के अंदर कोई मसला तो नहीं है जिसकी वजह से गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं हो रही। वो बोलता है कि द इंजन इज नॉट रनिंग, द इग्निशन शुड बी ऑन बट द इंजन शुड नॉट बी रनिंग, शिफ्ट टू पार्क और नेचुरल। वो बोलता है कि गाड़ी बंद हो आपकी और गाड़ी आपकी पार्किंग पे हो, दूसरा इग्निशन स्विच आपका ऑन होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें ठीक है। यहाँ से हम इसको ओके कर देते हैं। अब चेक करते हैं गाड़ी में कौन कौन सा मसला आ रहा है। सेवेंटी 76 हो गया है, बस 1 से 2 मिनट और लग जाएंगे। गाड़ी के अंदर जितने भी कंपोनेंट मॉड्यूल हैं, कोई भी चीज़ है, तो ये हेल्थ रिपोर्ट में वो हर चीज़ को वो कम्युनिकेशन के ज़रिए रीड करता है। अगर कोई फॉल्ट होगा तो वो यहाँ पे शो कर देगा। 93 हो गया, 94 हो गया। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं इसके 3 से 4 कोड आ रहे हैं। एक आ रहा है हमारा मैप सेंसर का कोड आ रहा है, सर्कल लो बोल रहा है P0102, P0103 इंटेक एयर टेम्परेचर सेंसर, IAT का मतलब है मैप सेंसर, IAT सेंसर।
मतलब वो बोलता है आपका टेम्परेरी भी है और सर्किट में भी है। तो इसको हम एक दफ़ा क्लियर कर देते हैं। अगर ये टेम्परेरी कोड हुए तो क्लियर हो जाएंगे, आपके सामने है, ये हमारे कोड क्लियर हो गए हैं। तो अब इसको एक दफ़ा हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, तो मसला इसमें कुछ है और है जिसकी वजह से गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं हो रही। हम जाते हैं सिस्टम सिलेक्शन में, यहाँ से हम जाते हैं इंजन सिस्टम में। यहाँ से इसको ओके कर देते हैं। रेड फॉल कोड जैसा कि आप देख सकते हैं, नो ट्रबल कोड, ठीक है। यहाँ से हमने जाना सीधा रीड डाटा स्ट्रीम में। यहाँ से हम इंजन स्पीड को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ से ओके कर देंगे तो ये आप देख सकते हैं। गाड़ी को मैं सेल्फ मारता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, मतलब कि इंजन स्पीड में वो बता रहा है कि आपका करंट सेंसर है वो काम कर रहा है, वो आपके ECM को सिग्नल दे रहा है। तो अगर आपका करंट सेंसर काम नहीं करता तो ये जो इंजन स्पीड है यहाँ पे ये 0 एक जगह पे इसकी रीडिंग जो है स्टक हो जाएगी। तो ये फ्लक्चुएट कर रही है, तो इसका मतलब यही है कि सेंसर हमारा काम कर रहा है। अब सबसे पहले हम बाहर जाते हैं, बाहर जाके इसकी इग्निशन कोयलों की करंट चेक करते हैं, फिर इंजेक्टर के पल्स चेक करेंगे, स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को चेक करेंगे और देखेंगे हमारा मसला किस जगह पे है। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको इस वीडियो से फ़ायदा भी हासिल हो और वीडियो की समझ भी आए। तो आप बाहर चल के चेक करते हैं हम। तो दोस्तों गाड़ी की बाहर वाली साइड पे आ गए हूँ। तो सबसे पहले स्टेप 1 में मैं ये करूँगा, इसका 10 मिलीमीटर का बोल्ट खोलता हूँ कोयल का और इसकी इग्निशन की करंट चेक करता हूँ, करंट आ रही है कि नहीं। पहला स्टेप ये है। तो सबसे पहले हम इसकी करंट चेक कर लेते हैं, करंट आती है कि नहीं। फिर स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को हम चेक करेंगे फॉल्ट कहाँ पे है। तो दोस्तों कोयल की करंट आ रही है इसकी, ये आपके सामने है। बात ठीक है, बंद कर दे सर। तो अब इसको कोयल को हम फटाफट फिक्स कर लेते हैं। अब इंजेक्टर के पल्स चेक करते हैं। तो बल्ब डाल दिया इसके अंदर छोटा वाला। मारो। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर पल्स नहीं आ रहे। तो आप इसके अंदर एक इग्निशन की करंट आनी चाहिए और एक पल्स आता है। ये इग्निशन की करंट आ रही है इसकी, जैसे स्विच ऑन करेंगे एक वायर में इग्निशन की करंट आएगी, दूसरी वायर इसकी ECM से आएगी पल्स। तो पल्स तब भी नहीं आता जब आपका पेट्रोल नहीं आ रहा होगा, ऑटोमेटिक ट्रिप हो जाएगा। तो इसका एक दफ़ा हम पेट्रोल वाला पाइप मैंने निकाल दिया, पेट्रोल भी चेक कर लेते हैं पेट्रोल आ रहा है कि नहीं। थोड़ा ही मारी बस। मार। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें पेट्रोल नहीं आ रहा और कंप्यूटर से इसके पल्स भी गायब हो गए हैं, ऑटोमेटिक ट्रिप हो जाते हैं। जब आपका पेट्रोल नहीं आएगा तो ECM इसको ट्रिप करवा देगा, जिससे हमारे इंजेक्टर सेफ रहते हैं। ये इसके फ्यूल पंप की लोकेशन है, ये इसका कंसोल बॉक्स है जहाँ पे इसकी हैंड ब्रेक है, इसके नीचे इसकी लोकेशन है फ्यूल पंप की। ये जहाँ पे मैंने टेस्टर रखा हुआ है इसके नीचे फ्यूल पंप है। ये इसकी येलो कलर की वायर है, ये इसकी करंट की वायर है और एक इसमें अर्थ आता है और 2 वायर इसकी फ्यूल गेज के लिए यूज़ हो रही हैं। तो यहाँ पे टेस्टर को अर्थ लगाते हैं और देखते हैं हमारी करंट आ रही है कि नहीं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैं गाड़ी को सेल्फ मार रहा हूँ और इसमें करंट नहीं आ रही। इसका मतलब है कि हमारा फ्यूल पंप सही है। फ्यूल पंप की जो येलो कलर की वायर है जिसमें करंट आती है वो करंट नहीं आ रही, जिसकी वजह से ये मसला आ रहा है। तो इसके फ्यूज चेक करते हैं, फ्यूल पंप का, इग्निशन का, EFI का।
फ्यूज़ इसके ठीक है, ये आपके सामने है, फ्यूज़ में मसला नहीं है। तो फिर भी मैंने दूसरी दफ़ा फ्यूज़ इसके चेक करवा रहा हूँ, आपके सामने है, ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ों की समझ आ जाए। अब इसकी फ्यूल पम्प के रिले देखते हैं और इसके करेक्शन देखते हैं। तो ये इसकी फ्यूल पम्प की लोकेशन है, ब्लू कलर है, ये इसकी फ्यूल पम्प की है रिले। ये इसकी वायरिंग का डायग्राम है। एक में 12 वोल्ट है, इसका एक 7 या 5 एम्पेयर का फ्यूज़ है, एक इग्निशन की करंट है, इसका भी एक फ्यूज़ है। एक अर्थ आएगा ECM से पर्पल कलर का और एक येलो कलर की जाएगी हमारी वायर फ्यूल पम्प पे। ये आपके सामने है। तो दोस्तों फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह फॉल्ट मैंने इसका ट्रेस कर लिया है। ये इसका फ्यूज़ बक्सा है, IPTM भी बोलते हैं इसको। ये इसकी जो वायर है, ये फ्यूल पम्प की येलो कलर की वायर सीधा यहाँ से फ्यूल पम्प पे जा रही है। ये जोड़ आगे से टूटा हुआ था, थोड़ा सा वायर को मैंने खींचा तो ये वायर हमारी उतर गई है, जिसकी वजह से ये फ्यूल पम्प पे करंट नहीं थी जा रही। ये 1 नंबर ग्रिप है, यहाँ से करंट निकलेगी फ्यूल बक्से से, ये आगे हमारी सीधा जा रही है फ्यूल पम्प पे। तो शायद किसी ने ट्रैकर लगाया हुआ था, ये आप जोड़ देख सकते हैं। तो ये जोड़ को मैंने जैसे ही खींचा तो वायर हमारी टूट गई है, जिसकी वजह से ये इशू आ रहा था। तो ये वायर येलो कलर की है, जिस तरह मैंने आपको वायरिंग का डायग्राम दिखाया, उसमें जो सप्लाई की वायर येलो कलर की थी। तो ये येलो कलर की वायर शायद किसी ने कोई रिले लगाई हुई थी, मैं नहीं जानता। यहाँ पर किसी ने ट्रैकर लगाया हुआ था या कोई और चीज़ लगाई थी। ये काफ़ी ज़्यादा वायरें लगी हुई हैं इसमें। तो ये आपके सामने है। अब इस वायर को मैं चेक भी करवाता हूँ टेस्टर के साथ। टेस्टर की इसको ग्राउंड लगा लेते हैं। तो आप सेल्फ मार के चेक करते हैं। सोच ला आगे रख नहीं सोच ला पूरा मार चलो छड़ इतनी रहन दे मार चलो। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे ही हम सेल्फ मारते हैं तो रिले से जो सप्लाई निकलती है वो सीधा हमारी ये वायर फ्यूल पंप पे जा रही है, वायर में करंट आ रही है। तो इस वायर को मैं पूरा खोल लेता हूँ, जो इसके अंदर ज्वाइंट है ये आपके सामने है। थोड़ा सा खींचने पे वायर बाहर आ गई है। ये वायर आप देख सकते हैं बहुत ही नाकस है। तो ये वायर को मैंने उतारा हुआ है, आपके सामने है। आप गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं होगी। सेल्फ मार के आपको मैं चेक करवाता हूँ। तो ये आपके सामने जैसे ही मैं वायर को लगाऊंगा तो ये वायर हमारी सीधा फ्यूल पंप पे जा रही है और फ्यूल पंप हमारा ऑन हो जाएगा और गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाएगी। ये गाड़ी को मैं सेल्फ मारता हूँ अब। तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई, आपके सामने है। तो ये वायर में मसला था, अब वायर को मैं उतारता हूँ, गाड़ी हमारी बंद हो जाएगी। ये आपके सामने है। गाड़ी हमारी बंद तो नहीं हुई, जब तक जितना पेट्रोल होता है वो आपका जल ना जाए तब तक गाड़ी बंद नहीं होगी। ये गाड़ी हमारी बंद हो गई है, थोड़ी सी रेस दी है तो अब गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं होगी। अब इस वायर को मैं अच्छे तरीके से रिपेयर करता हूँ, ज्वाइन करता हूँ, फिर मैं आपको चेक करवाता हूँ। तो दोस्तों मैंने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे सेट कर लिया है। मैं आपको चेक करवाने लगा हूँ ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। एक वायर मैंने उस पर लगा दिया फ्यूल पंप की येलो वायर पे, एक वायर है यहाँ पे लगा के चेक करते हैं कि हमारी वायर सीधा वहाँ पे जा रही है ताकि आपको समझ आ जाए। ये आपके सामने है, मल्टीमीटर के आपको बीप का साउंड आ रहा है, तो मतलब कि वायर हमारी बोल रही है। ये वायर सीधा जा रही है फ्यूल पंप पे। अब इसकी करंट भी चेक कर लेते हैं टेस्टर से। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ये गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है, आप देख सकते हैं इसमें करंट आ गई है। तो मतलब कि गाड़ी स्टार्ट पे इसकी करंट आ गई है इस वायर में और गाड़ी भी हमारी स्टार्ट हो गई है। जो मसला आ रहा था वो क्लियर हो गया। जो भी आपके सामने मैंने शेयर कर दिया है ताकि आपको मज़ीद काम समझने में आसानी हो। तो दोस्तों इसकी ये जो वायर है ये किस तरीके से चलती है वो मैं आपको आज थोड़ा समझा देता हूँ। ये गाड़ी को बंद किया, स्विच ऑन किया, ये लाइट हमारी बंद हो गई है। 2 सेकंड के बाद क्यों बंद होती है? ये रिले आपको 4 पिन वाली नज़र आ रही है, ये समझ लें ये फ्यूल पंप की रिले है। इसकी एक जो वायर है ये वाली, ये हमारी बैटरी की मेन करंट है, इसका एक फ्यूज़ है। और जो ऊपर वाली वायर है ये हमारी, ये समझ लें येलो कलर की वायर सप्लाई नहीं कर रही है।
और जो ऊपर 2 वायर है, एक वायर में इग्निशन की करंट है और एक वायर इसकी ECM से अर्थ आता है। और ECM से अर्थ जो है तब आएगा जब गाड़ी का स्विच ऑन करेंगे। स्विच ऑन रखेंगे तो 2 सेकंड के बाद अर्थ गायब हो जाएगा, ताकि हमारा जो फ्यूल पंप है वो मुसलसल चलता ना रहे, इसलिए वो ऑटो कट ऑफ हो जाता है। तो गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो इसमें जो अर्थ आता है ECM से वो मुसलसल आता रहेगा और गाड़ी हमारी स्टार्ट रहेगी। तो इसको एक दफ़ा फिर स्टार्ट करके मैं आपको चेक करवाता हूँ। गाड़ी को सेल्फ मारते हैं तो ये आप देख सकते हैं गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।